दोस्तों, क्या आपको पता है कि प्याज में कोलगेट को डालकर हम एक इतनी काम की चीज बनाकर तैयार कर सकते हैं जिससे हमारे हर घरों की एक बहुत ही बड़ी समस्या आसानी से दूर हो जाएगी और हमारे ढेर सारे पैसे भी बचेंगे। इसके लिए दोस्तों, सबसे पहले हमें गोल गोल कटे हुए प्याज में थोड़ा थोड़ा कोलगेट को डालकर बिल्कुल अच्छे से मिला लेना है। और फिर हमें इसमें 1 चम्मच बेकिंग सोडा को भी इसमें ऊपर से डाल देना है। और बेकिंग सोडा को इसमें डालने के बाद इसमें 1 चम्मच सफेद नमक को भी इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा डाल देना है। और अब आइए आपको बताते हैं कि आखिर हमें इसका करना क्या है। दोस्तों, हमें इस प्याज को लेकर अपने घरों के कोनों में या फिर हम जहां भी हम अपने जूते चप्पल को रखते हैं वहां रख देना है, जिससे हमारे घरों से मच्छर, मक्खी, चूहे और कीड़े मकोड़े